दोस्तों, राष्ट्रीय राइफल के जाबाज मेजर वर्मा जयेश राजेश की टीम पर सितंबर 2017 में जम्मू कश्मीर में भागते हुए एक आतंकी समूह ने गोलीबारी शुरू कर दी। मेजर वर्मा ने तुरंत मोर्चा संभाला और नजदीकी लड़ाई में एक आतंकी को मौत के घाट उतार दिया और एक आतंकी नजदीक के एक घर में जा छुपा। मेजर वर्मा ने अपने स्थान से रेंगते हुए उस आतंकी का पीछा किया और एक ग्रेनेड उस कमरे में फेंक दिया और उस आतंकी को भी मौत के घाट उतार दिया। इस विस्फोट में मेजर वर्मा का दायां पैर बुरी तरह जख्मी हो गया। इस प्रकार मेजर वर्मा जयेश राजेश ने उत्कृष्ट नेतृत्व, वीरता और अदम्य साहस का परिचय दिया, जिसके लिए उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया। मेजर वर्मा जयेश राजेश को मेरा एक सलाम।